हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू व्लॉग 31। तो आज सुबह सुबह मैं थोड़ा जल्दी में था, इसलिए फटाक से एक कप दूध पिया और सूरज दादा के कहर से बचने के लिए जादुई गमछा ओढ़ा और फटाक से निकल लिए। फिर भाई के साथ इस बाइक पर सवार मैं निकल जाता हूँ गोंडा के लिए और इस गमछे का मुख्य कारण था हमारे सिर को बचाना। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं खाला के घर पर, क्योंकि भाई को उनके साथ बैंक जाना था। फिर हम भी खाना पीना खाकर भाई से इस काले चश्मे को चुरा कर निकल जाते हैं सीधा रिलायंस डिजिटल मार्ट। तो यहाँ हम आए थे एक ब्रांड न्यू वॉशिंग मशीन खरीदने के लिए, पर वहाँ मेरा ध्यान इन सारे चीजों ने अट्रैक्ट कर लिया। बट थोड़ी देर में आपने मशीन को फाइनल कर दिया और उसकी पेमेंट भी कर दी। एनीवे, ये रहा उसका बिल और वॉशिंग मशीन मैं कल दिखाऊंगा जब डिलीवरी आ जाएगी।